दोस्तों भी आपने एक न्यूज़ सुनी होगी जो बहुत ज़्यादा चर्चा में है कि एक खांसी के सिरप को पीने से बहुत सारे बच्चों की मृत्यु हो गई है। लगभग 14-15 बच्चे अब तक उससे मर चुके हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो 5 साल से नीचे अगर किसी बच्चे को जुकाम खांसी और साथ में बुखार रहता है तो आप उसको जुकाम खांसी का ट्रीटमेंट ना दिलाकर प्लेन पैरासीटामोल से उसके बुखार को कंट्रोल करें, क्योंकि बॉडी अपने अंदर से ही एंटीबॉडीज़ बनाकर जुकाम खांसी जैसी समस्याओं को मात देने की कोशिश करती है। इसके बाद अगर आपको करना है तो आप घरेलू नुस्खों में, जैसे कि आप सौंठ और पिपली को शहद में मिलाकर बच्चे को दिन में 5 से 6 बार चटा सकते हैं। इसके बाद भी अगर आप चाहें तो मार्केट से एक चूर्ण आता है, सितोपलादी चूर्ण, उसको शहद में मिलाकर बच्चों को दिन में 3 से 4 बार चटा सकते हैं। या फिर कोई आयुर्वेदिक कफ सिरप ले लें जिसमें ये सौंठ पिपली जैसे तत्व हों, और इनसे बच्चे को खांसी और जुकाम को दूर करने की कोशिश करें। कुछ घर पे सौंठ वगैरह से बना सकते हैं ऐसा कुछ गर्म, जिससे जुकाम में उसको राहत मिल सके। सीने पे उसके बाम वगैरह लगा सकते हैं जिससे उसको जो सीक्रेशंस हो रहे हैं, बच्चे को जो बलगम वगैरह बन रहा है, वो आराम से पिघल के निकल सके। तो दोस्तों इन चीज़ों का ध्यान रखें, क्योंकि छोटे बच्चे आपको सारी चीज़ें नहीं बता सकते। जब भी आप उसको कोई भी दवाई गोली देते हैं कि उसको उससे क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या दिक्कत हो रही है, वो सीधे ही लक्षण हमें दिखाई देते हैं जब कोई मेजर प्रॉब्लम में बच्चे फंस जाते हैं। और ये जो अभी केस हुआ है, इसमें मुझे सबसे बड़ी गलती जो लगी वो उस कंपनी की लगी जिसने उन दवाइयों में मात्राएं सही से नहीं मिलाई। और एक उन कंपनियों के जब बैच तैयार होते हैं उसके बाद जब बैच की टेस्टिंग होती है तो उन कंपनियों ने उस बैच को सही से टेस्ट नहीं किया, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी डोज गड़बड़ हुई है। क्योंकि वो मार्केट में 10-15 साल से सिरप चल रहे थे, कभी कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन एक बैच, एक लॉट ऐसा निकला जिसने कई बच्चों की जान ले ली। तो इसका कहने का मतलब ये है, उसमें डॉक्टर से ज़्यादा गलती उन कंपनी की है, क्योंकि एक डॉक्टर हर सिरप को चेक करने के बाद नहीं दे सकता। क्योंकि जब किसी कंपनी पर 15-20 साल से ट्रस्ट होता है तो वो उसको बहुत ही खुले हाथ से दवाइयाँ देता है। और इसमें आपकी क्या राय है कि इसमें किसकी गलती है, इसको आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।